हेलो एवरीवन। आज हम लोग फ्रिज साफ़ करने वाले हैं। अभी मैंने फ्रिज से सारा सामान निकाल दिया है। आप देख रहे हो कितने गंदे हो गए हैं। एक्चुअली मम्मी इसमें फूल वगैरह भी रख देती है, इसकी वजह से इतने गंदे दिख रहे हैं। ये देख रहे हो मिठाई के रस वगैरह कितने गिरे हुए थे, बहुत ज़्यादा गंदे दिख रहे थे। तो आज मैंने सोचा फ्रिज ही साफ़ किया जाए। सैटरडे भी है, आज मेरा ऑफ होता है, तो बस आज मैं फ्रिज साफ़ करने के लिए लग गई हूँ।